दोस्तों चलिए जानते हैं भारत के कुछ अजीबोगरीब नाम वाले रेलवे स्टेशन। नंबर 1 बाप राजस्थान, नंबर 2 सहेली मध्य प्रदेश, नंबर 3 सिंगापुर रोड ओडिशा, नंबर 4 दारू झारखंड, नंबर 5 दीवाना हरियाणा, नंबर 6 पनौती उत्तर प्रदेश, नंबर 7 चिंचपोकली महाराष्ट्र, नंबर 8 साली राजस्थान, नंबर 9 काला बकरा पंजाब, नंबर 10 भैंसा तेलंगाना, नंबर 11 बिल्ली जंक्शन।